सपोज तुम कुछ सुन रहे हो, एक गाना सुन रहे हो, पूरा कॉपी क्यों कर रहा है? तो मुझे बोलने दे। कॉपी तो हर कोई करता है, बट हम रिक्रिएट करेंगे, वो भी अपने स्टाइल पे। कुछ महीनों पहले एनीथिंग ने अपने चैनल पे ये वीडियो डाला था। वहाँ पर एनीथिंग ने जो 3 साउंड इफेक्ट क्रिएट किया था, दिल आ गया मेरा। तो उस साउंड इफेक्ट को मोबाइल पे क्रिएट करने के लिए मैं ठान लिया था कि इस साउंड इफेक्ट को क्रिएट करना सिखाऊंगा, वो भी एंड्रॉयड मोबाइल पर। और हो गया। इसे क्रिएट करना बहुत ही इजी है। जस्ट एक एप्लीकेशन लगेगा, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। जस्ट इंस्टॉल करके ओपन कर लो। यहाँ पर तुम 2 तरीके से ऑडियो को इनपुट कर सकते हो। पहले तो यहाँ पर डायरेक्ट तुम रिकॉर्ड कर सकते हो, या फिर पहले रिकॉर्ड करके उसके बाद यहाँ पर इनपुट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अभी हमें ढूंढना है टेलीफोन को। अरे अभी ये तो दुकान पे ही है। वो वाला टेलीफोन नहीं, टेलीफोन वाला इफेक्ट के बारे में बात कर रहा हूँ। हाँ, टेलीफोन वाला इफेक्ट ढूंढने के बाद 3 डॉट में क्लिक करने के बाद सेव टू म्यूजिक कर लो। तो ये तो था कस्टम मेड साउंड इफेक्ट। तो साउंड डिज़ाइन वाला साउंड इफेक्ट देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड वीडियो को लाइक कर दो। यहाँ पर देख रहे हो तो वीडियो को लाइक कर दो एंड सब्सक्राइब करके बेल आइकन को बजा दो। तब तक के लिए पीस आउट।